नमस्कार दोस्तों, मैं सुबोध यादव सुबोध गोट फार्म से। जैसा कि आप देख रहे हैं, बकरी समय अभी 2-3 दिन पहले सर्दी खांसी जुकाम बहुत ज़्यादा था। हमने दवा भी चलाया था, जो मोनोसेप इंजेक्शन दिया था, मोनोसेप बेलामाइल और डेक्सोना मिलाकर, और बेलामाइल सीपीएम एक साथ दिए थे, मोनोसेप डेक्सोना एक साथ दिए थे, और मेलोनेक्स प्लस अलग दिए थे। 3 बार इस सबको 3 इंजेक्शन बना के दिए, लेकिन थोड़ा बहुत सुधार हुआ, कोई ज़्यादा सुधार नहीं हुआ। उसके बाद हमने सुधीर सर को मैसेज किया व्हाट्सएप पर। सुधीर सर को मैसेज किया तो सुधीर सर से एक बार और पहले भी दवा पूछे थे। हालांकि मैं जो दवा चलाया था उनको भेजा था व्हाट्सएप पर मैसेज करके कि सर ये दवा मैं चलाया हूँ, तो उन्होंने यही बोले थे कि दवा सही है, इसको चलाइए, चलाते रहिए, कंटिन्यू ठीक हो जाएगा। फिर उस दिन मैंने सुधीर सर को भेजा कि सर ऐसा की बात है, सर्दी खांसी जुकाम ज़्यादातर बच्चे में हो गया है, बड़े में तो उतना है नहीं। तो उन्होंने तुरंत 2 मिनट के अंदर में रिप्लाई किए कि मैनेजमेंट थोड़ा सही से कीजिए, और वैसे दवा तब चलाते ही होइएगा, ये चलाइए। उनको लगा कि ये सक्षम है, दवा चला सकता है। तो फिर हमने क्या किया, ऐसे बैठे बैठे दिमाग में आया एक बात कि भाई ये तो वायरल होता है बीमारी, थोड़ा इसको डिटॉल जो होता है, डिटॉल पानी में मिलाकर और सुबह शाम इस सब को नाक साफ़ करना स्टार्ट कर दिया। सुबह शाम कपड़ा में भिगोकर और नाक पर सबको लगा दिया। 2 से 3 दिन किया तो 75% रिलैक्स हो गया। जबकि अभी आप देख रहे हैं किसी को नाक में कुछ लगा हुआ नहीं है। हालांकि इससे पहले बहुत ज़्यादा नाक से गाढ़ा डिस्चार्ज होता था, अभी किसी में लगा हुआ नहीं है। तो सुधीर सर है जो, हालांकि मैं उनसे ट्रेनिंग नहीं लिया हूँ, हालांकि अगर जब ज़रूरत पड़ता है उनको मैसेज करता हूँ तो तुरंत रिप्लाई देते हैं। रिप्लाई में थोड़ा भी देरी नहीं करते हैं। और एक बार उमेश सर से भी हमने दवा पूछा था, तो उन्होंने ट्रेनिंग वाला पूरा ढर निकाल के हमको भेज दिया कि इस नंबर पे इतना पैसा जमा कीजिए, ऐसे कीजिए, उसे उसके लिए ये है, ट्रेनिंग कीजिएगा तब आप जानिएगा। ये ट्रेनिंग से पहले हम कुछ नहीं बता सकते। तब से उनसे मैं नहीं पूछता हूँ। हाँ, मुजफ्फरपुर में एक अमरजीत सर है, उनसे पूछ लेता तो वो भी बता देते हैं। लेकिन जब डिटॉल लगाया हमने पानी में मिलाकर, 1 लीटर पानी में हम 4 ml यानी उसके ढक्कन से 1 ढक्कन डिटॉल मिला कर और नाक साफ़ करना सबको स्टार्ट किया तो 75% रिलैक्स हो गया। अब थोड़ा बहुत है। तो कभी कभी देखने को मिलता है कि आप लाख दवा कर रहे हैं लेकिन ठीक नहीं होता है, लेकिन एक छोटी मोटी दवा से ही ठीक हो जाता है। तो आप लोग भी ज़रूर यूज करके देखें, क्योंकि बहुत ही अच्छा काम किया है डिटॉल पानी में मिलाकर। और वैसे भी एक दवा है जो आपको तारपीन का तेल होता है, वो भी अगर आप उससे भी थोड़ा कपड़ा गिल्ला कर के अगर नाक पहुँच देते तो वो भी बहुत अच्छा काम करता है, तारपीन का तेल। हालांकि तो सुधीर सर तो एक बार बताए थे कि उसको पानी में डालकर, पानी उबाल कर और उसका भाप देना है, लेकिन हमने ऐसे ही एक बार यूज करके देखा था, बहुत अच्छा काम किया था। जबकि इस सर्दी में उतना अच्छा काम नहीं करता, ठंडी वाला में। वो गर्मी में जो सर्दी होता है चैत के महीने में, उसमें बहुत ज़्यादा काम किया था, बहुत ही ज़्यादा, बहुत असरदार साबित हुआ। वैसे बकरी सबको हमने खिला दिया है घर पे, लेकिन थोड़ा टहलने फिरने के लिए लेके चलाता हूँ, जिस सबका भी मनोरंजन हो जाता है, टहल फिर लेता है, इसके लिए ले आया हूँ। मैं तो घर पे ही भूसे का, गेहूं का भूसे का सानी बना के सबको खिला दिया हूँ। और थोड़ा देर इस समय थोड़ा इसे इसको घुमा दूंगा सड़क किनारे, ये भी संतुष्ट हो जाती है, थोड़ा बहुत चराई भी कर लेती है।
तो अगर कुछ दावा ऐसा होता है जब हम लोग बकरी पालन कर रहे हैं तो एक दूसरे से जानकारी ही प्राप्त होता है। आप लोग के बीच भी ऐसा कोई दवा है जो छोटी मोटी बीमारी में छोटी मोटी दवा से ही सही हो जाता हो तो ज़रूर कमेंट करके बताएं। थैंक्स फॉर वाचिंग।